has won several national and state award, including the national winner of the Rustam Irani Foundation Best Teacher Award for Excellence in Education in 2004 and Excellence in Teaching Award in Innovative Teaching Practice in 2010. And in 2008, she was certified as a climate leader by the Nobel Laureate and former Vice President of the US and Mr. A.I. Gore, who was a founder of the Climate Reality Project, TCRP. Ever since, she has not looked back, and she reached out to various educational institutes, MNCs, media house like Sony, Zee, Netflix, to defend personnel from different commands as well as the civil society, including the rag pickers, through several CR presentation, hands-on workshop and mentoring programs. So this is just a few lines for her introduction. Now we don't have much of time, so we'll start the detail about the wet waste management. Neeta ji will teach how to do that. Neeta ji, over to you. Thank you so much. Thank you. My pleasure. Thank you for inviting me. And so that's why I said when we are doing it, she wanted for herself and her colony. I said, why not do it for everyone when we're doing it? So let me just start right away. And I call it my mantra. I have a 1+5 mantra to handle wet waste at source. That means at home. Because my waste is my responsibility and I really take it seriously. Can you see the scenes, screens changing? If you're not, then you let me know. Yes. I can see. All right. Other people, if you can't see, just message. Is it okay? Can you see the screen? Yes. All right. We can. Yeah. Go ahead. All right. So I always feel that if you look at nature, nature has very standard rules. It says somebody's waste becomes somebody's food. Somebody's poison becomes somebody's potion. It kisi ka dawa bhi ban jata hai. And in the natural world, if you see, there is nothing known as a landfill. Koi landfill nahi hai. It is only in our human world that we have got into the habit of taking, then we make it, then we use it, and then we dump everything that we have taken. And this dumping habit is something which needs to change. So what is it that... What changed me was long back around 2002 or 3, I really don't remember the year, I'd actually been to this Ghazipur landfill with my students on a project on waste management. And you wouldn't believe it, when I came home, I could smell that stench on me for 7 days. And it got me into thinking, you know, why is it so stinking? I could see plastics there, glass. Other people, please mute. Yes. Just a moment, Neeta. Other people, yeah. Please mute. Hello. Please mute yourself, and you have to keep admitting people also. If you see. Yeah. I'm doing. Yeah, yeah. Keep doing that so that I can continue. So, so I was wondering, what is it? And then, of course, I'm a biology teacher, and I realized, what is it that stinking over there? It is nothing but something which we all throw away. So those birds over there are not there for the plastic or the glass or the metal, but those birds are hovering over the landfills because they are there for the food. And it is the food that rots, sarta hai, galta hai, aur wo baas leta hai. And that is what we need to think about. What if these landfills were without any food material, no biodegradables in it? Do you think those birds over there are going to be hovering around there? They are not. So this whole stinking landfills can actually become a resource fill. But Mr. Sodhi ji is saying he deals with plastic. It can actually become his resource fill. And there is a huge opportunity over here. It says it goes up to about 10,000 crores of rupees are there when as a person can start their business. There's so much of money when it comes to handling waste. And there's a huge opportunity which is over there. So
when I see any landfill burning anywhere in the world, this was happening in the Bhalswa in 2022, last year. So when I see a landfill burning anywhere, I know it is not because of me. I can proudly say it's not because of me, because since the day I went to that landfill, I have stopped throwing any type of biodegradable waste out of my house. I take care of it. So to understand how to take care of it, we have to understand what is that kachra that we are taking out from our house. Okay, so I would like someone to interact, or they can write if they want. Do you see the nail over there? Do you see that aluminum foil over there, the bulb over there, the plastic over there, the battery over there, the medicinal foil over there? All these things, the metal, glass, plastic, meth, and the nails and other things, when you throw it in the dustbin, kya wo sadta hai, galta hai, and baas deta hai? Does it stink when you throw it in the dustbin? No. Yes or no? No. No, Neeta ji, no. No. It's simple. No. But the same time, when I throw that gobi or a dhaniya or that phool, if I throw it in the dustbin, kya wo sadega, galega, aur baas dega? Bilkul dega. Bilkul dega. Of course, yes. Kyunki wo nature se hai, isn't it? That's biodegradable. Hame malum hai. But what do we do in a house? Hum ek plastic ka bin rakhte hai, and then we put another plastic over it, a polythene over it, and we throw all our garbage into it. We throw it into it, right? Making time, 1 hour. Sorry. Okay, and we throw it all inside that, and then we are not convinced. We put a knot, and we put a double knot in it because we don't want anything spilling out. And then we throw it out. Can we have silence? Mute karwaiye, please. Please mute rakhiye. So then we throw it. And hum fir kehte hain gaay hamari mata hai. All right, so people are always ready to say ki humne nahi kiya hai, meri bhai ne feka hai, magar kachra kiske ghar se aa raha hai? And that gaay, if you see, which is jise mata kehte hain, they don't have this opposal thumb, which we have it. With this opposal thumb, we can tie a knot, we can untie a knot, but they cannot. They are hungry. They are smelling that gobi or the dhania or that flour, and they want to eat it because they're hungry. So they are not able to untie it. They eat it as it is with the packet, unknowingly, that prasad mein humne keel bhi diya hai, kaanch bhi diya hai, metal bhi diya hai, plastic bhi diya hai. So we need to think about it, because we know there's so many animals which are dying because of our carelessness. Even when I'm in Bombay and in the Chowpatty, we have these kalash, you know, to throw your puja ka phool. Fekiye, wonderful, but not in a plastic. Because when the cow comes over there or any animals come there, they will eat it with the plastic. So this is what we have to be a little careful, ki hum jab kuch bhi fekte hain, birds ko bhi lo roj subah log jaate hain walk ke liye, they feed the birds with their our cooked food, magar wahi plastic wahi chhod ke aa jaate hain. So these are the little things that we need to think about, because they do not mingle. That's biodegradable, that's non-biodegradable. And these people are there, even in the COVID time, they were there irrespective of what is their state and all the thing, they were there. And they actually picked up the garbage from our houses, right? They picked it up. I think, Vaishali, you have to handle the admit, because the people are, I'm getting that signal. So you keep admitting people. So, but imagine if these people fall sick. They are the second most important human shield to the coronavirus after the health workers, of course. But if they fall sick, we are going to be wallowing in our own muck, isn't it? So let them handle the biomedical, let them handle the recyclables, but the compostable, jo sadta hai, galta hai, baas deta hai, that we need to actually keep it with us, so that they are not bothered with the smell or the degradation. Today only I spoke to one of the street, who does the jharu on the road, and I said, he was taking away the cardboards and all. So I asked him, why are you doing that? He said, kya kare ma'am, pura mila ke de dete, magar ye bikta hai, ye bikta hai, ye bikta hai. Jo kachra hai, wo actually is the biodegradable
waste which is mixed with it. So we need to be a little cautious about it. So I follow this 1+5 mantra to handle the wet waste in my home. First one I'm going to take is the used cooking oil. Yes, that's also a biodegradable waste and nobody talks about it. There is a movement which is started known as a RUCO. Because we have to understand, even one drop of your used cooking oil, when it goes down your drain, even one drop can contaminate 100 liters of water. आप एक लीटर की बात कर रहे हैं तो 1 million लीटर ऑफ वाटर कंटेमिनेट कर देता है. वी ऑल नो दैट ऑयल इज लाइट, वो फ्लोट करता है. इट जस्ट कट्स ऑफ द ऑक्सीजन एंड ऑल द एक्वाटिक एनिमल्स दे डाई. इट पोल्यूट्स योर वाटर बॉडीज एंड वाटर इज लाइफ. उसको कैसे हम पोल्यूट कर सकते हैं? सो वी हैव स्टार्टेड एंड जॉइन दिस मूवमेंट इन माय हॉस्पिटल वेयर माय हस्बैंड इज अ सीईओ एंड इट्स कॉल्ड द रूको रीपर्पस यूज कुकिंग ऑयल. Simple thing. We started actually in 2021 and it took about 1 year for the bottle, which is of 20 liters, to fill up. This is the cooking ke baad jo basta hai tel, jo hum fake dete hain, jise hum nahi use karte. I'm talking about that. Collect it. And when they are collected, they are aggregated. There are aggregators all over India. Once you aggregate it, you can actually sell it. It's like the kabari wallahs. So have these people, connect with these people, depending upon which city you are, I may be able to help you out, or share a link about the RUCOs, who are the aggregators in RUCOs in India. So collect it and do not allow even a drop of that oil to go into it. Even if it's a 1 teaspoon, I make plastic bottle mein dal. That's all you need to do. This is what I do with my bottles. All right. All the oil keeps going as long as it does not fills up. I'm going to keep collecting it. And when it is full, call these guys. They will come home. They will give you cash for your trash. It's as simple as they are like the kabadi wallahs. They are doing it. But they are there to make sure that the oil does not spills over anyway. You want to be more enterprising. There are technology and techniques which are available. You can Google search or I can connect you with people without any electricity, without much of a hassle. You can actually convert in your house those aggregated oil into glycerine as well as biodiesel. So run your DG set or whatever it is, right? Here is my friend Avinash. He's from Bangalore. He's been doing it for a long time. He does it at home. So he collected chips oil. And last year, he went around all over India, as well as Nepal and Bhutan, in his Indica. And 50% he used was diesel and 50% was the chip oil, which he made biodiesel in his home. So this is a very simple technique. What do we do with the rest of the wet waste? Well, all together, if you see, you can go for these biogas plants. They are available in the market. Aake aapke varande mein, aapke balcony mein, kahi bhi they can fit it. There from a small unit to a bigger unit, depending upon how much of kitchen waste is coming out, you can actually have this set up. You can use them as your gas, and it's a wonderful blue flames it gives you, and the slurry which comes in, you can use it as a manure. But if you do not want to go for it, there's the 5 mantras that you can follow. And that is, I talk about share, feed, bioenzymes, seed bank, and composting. So what exactly I do? First of all, we have to learn to respect waste. Waste should not be wasted. Waste is nothing but a misplaced resource. It's a total resource. And I'll show you the capability of each and every waste right now. All right? I've already told you about RUCO. I've already told you Neeta ji, can you speak in Hindi, please? Is it possible? हाँ बिल्कुल. अभी तक थैंक यू. नो प्रॉब्लम. सो जो हम खाना बच जाता है, मैं लेफ्ट ओवर की बात नहीं कर रही हूँ, एक्स्ट्रा जब खाना होता है, आप फ्रिज में जब रखते हो, वो 2-3 दिन रखोगे, उसके बाद वो डस्टबिन का मुंह देखने ही पड़ेगा, क्योंकि कोई नहीं खाता है. तो वो ना करके आप किसी के साथ शेयर कीजिए. एक सोच लीजिए, मैं आज का ब्रेकफास्ट या आज का लंच किसके साथ शेयर करूंगी अगर एक्स्ट्रा हो तो. अगर जो लेफ्ट ओवर्स है, जो आपके प्लेट में जो लेफ्ट ओवर्स फूड है, आप यहाँ देख रहे हैं कि यहाँ पर मेरे हम लोग नॉन वेज बंगालीज है, नॉन वेज खेते, मैं हस्बैंड टेक्स इट, मगर जो भी लेफ्ट ओवर्स राइस वाइस जो भी बच जाता है, मैं बॉम्बे में फोर्थ फ्लोर में रहती हूँ, ये मेरे फ्लाइंग डॉग्स है, ये आके इनके प्लेट में दे देती हूँ, 1 मिनट में आके जिपी में लेके चले जाते हैं,
प्लीज याद रखिए, इनको हमारे साथ रहने का कोई शौक नहीं है, हमारे घर में नहीं रहेंगे, दे विल नॉट ऑक्यूपाई अ हाउस, क्योंकि कोई भी जानवर इंसान को पसंद नहीं करता है, सच्ची बात कहती हूँ। कुत्तों को भी सिखाया जाता है किस तरह हमें प्यार करे, तो ये याद रखिए कि ये एक एक तरीका है। आप डिपेंड करते हैं आपके पास गाय है या डॉग्स है, जो भी है, लेफ्ट ओवर्स को उनको दीजिए। अगर आप लेफ्ट साइड में देखेंगे वहां बीज है, जो भी बीज हम लोग जो भी फ्रूट्स खाते हैं उसके बीज को हम बो देते हैं, सो कर देते हैं, कुछ ना कुछ तो उसमें निकल जाएगा। आपको दिख रहा है सामने जो ग्रीन ग्रीन लंबे लंबे पत्ते दिख रहे हैं, वो है खजूर के बीज। और राइट, और हम लोग हमेशा 10 साल से ये कर रहे हैं, अभी 1000 हम लोगों ने पौधे बना लिए हैं, किसी के फ्रूट्स हमने एंजॉय नहीं किया क्योंकि हम आर्मी से हैं, अभी आर्मी से रिटायर किया तो रिटायरमेंट के बाद हम एंजॉय कर रहे हैं, नहीं तो हम जहां पर भी हमें पोस्टिंग हुई हमने प्लांट्स वहां लगाए हैं। सो बो दीजिए सीड्स को, उसको कंपोस्ट मत कीजिए। जो छिलके होते हैं उनसे मैं बायो एंजाइम बनाती हूँ, उसके बारे में मैं आपको बताऊंगी। एक मैजिक पोशन है, घर में जितने भी केमिकल्स है जैसे फिनाइल है सब कुछ मैंने छोड़ दिया है, अब इसी से मेरा जो पोछा होता है, मेरा जो लिक्विड होता है फॉर वॉशिंग, इसी से मैं यूज करती हूँ, इसका भी मैं टेक्निक आपको बताऊंगी। और जो उसके बाद जो बच जाता है उसको मैं कंपोस्ट करती हूँ। याद रखिए, रीसाइक्लिंग जो होता है वो लास्ट में आना चाहिए, सबसे पहले रीयूज कीजिए, रिफर्बिश कीजिए, मगर रीसाइकल हमेशा लास्ट में आना चाहिए। तो यही है रीसाइक्लिंग करें, जिसे मैं कंपोस्ट बनाती हूँ जो बच जाता है उससे, वेदर वो किचन का वेस्ट हो या वो गार्डन का वेस्ट है। जैसे मैंने कहा, बीज को मैं एक बैंक सी बैंक की तरह, जो भी हम फल खाते हैं उसका मैं बोती हूँ। जैसे खजूर के जो है पेपर नैपकिन टेक्निक से उसके जब जब उसके रूट्स निकल जाते हैं फिर मैं उसे बो देती हूँ। या पपीता देख रहे हैं, ये थर्ड या फोर्थ जनरेशन का है, यही पपीता जब हमारे घर में आता है, हमारे हॉस्पिटल्स में पेशेंट्स के पास जाता है, बीज को हम रख देते हैं, फिर से बो देते हैं, फिर से पपीता आ जाता है, क्योंकि पपीता का लाइफ स्पैन 1 साल ही होता है। कोकोनट जब पीते हैं उसको हम फेंक नहीं देते शेल को, उसमें होल बना के वही हमारा पॉट बन जाता है। ट्राई टू बी एज रीयूज करना जितना हो सके, सीड बॉल्स बनाते हैं, बच्चों को भी हमारे यहाँ पर सीड बॉल्स बना सकते हैं, किसी भी तरह से बना सकते हैं। और जब आप बाहर जाते हैं उसे आप ब्रॉडकास्ट या उसे फेंक सकते हैं, जहां पर भी जंगल एरिया है या खाली एरिया है, बरसात से पहले डालेंगे तो उसके बाद आप देखेंगे हरियाली हो जाएगी। बीच वाला अगर स्लाइड है, ये मैंने कल ही स्लाइड बनाया था, ये आपको दिख रहा है कि यहाँ पर उसका मैंने पेपर टेक्निक से इसके कलीज निकाले, उसके बाद इसको बोए और इसके लीव्स निकल गए हैं, जो लंबे ब्लेड वाले हैं। जो ब्रॉड पत्ते यहाँ पर हैं वो है कटहल के, और ये आम का जो ये है नीचे, आम का ये आम का है, आम का छोटा सा पत्रा है, और ये मेरे कस्टर्ड एप्पल का हमें फर्स्ट फ्रूट मिला था, इसलिए मैंने ये पिक्चर लगाया था। कस्टर्ड एप्पल हमने खाया था, उसका बीज बोया, अभी कस्टर्ड एप्पल के बेर बहुत बड़े बड़े 3 साल में काफी बड़े हो चुके हैं। सो दिस इज व्हाट इज, आप बो दीजिए उसके बाद, वेस्ट मत कीजिए। मगर एक और चीज इंपॉर्टेंट है, जब आप पेड़ लगाते हैं तो उसमें पानी जाना जरूरी है, तो मैं ड्रिप इरिगेशन करती हूँ हर पौधे के साथ। आप देख रहे हैं यहाँ पर ये पेड़, आम का पेड़ मैंने हमने गुटली से बनाया था, उसके पास भी ये बॉटल रख दिया, नीचे एक छोटा सा छेद है जहां से आपके ये ड्रॉप्स आ रहे हैं पानी पानी के, ऊपर एक छोटा सा और छेद है जहां से हवा जाता है। ये कैपिलरी एक्शन से ये ड्रिप इरिगेशन मैं हर पौधे के साथ लगा देती हूँ, जिससे कि जून के महीने में दिल्ली में ये आम का पौधा लगाया था, अगर उसको पानी ना मिले रोज तो वो तो मर ही जाएगा। तो आप प्लास्टिक बॉटल से कीजिए या मटके से कीजिए या मिट्टी से कीजिए, जिससे भीजिए, कोई भी कंटेनर से ड्रिप इरिगेशन आप हर पौधे को दे सकते हैं। नेक्स्ट आता है छिलका, जो आपका वेजिटेबल्स एंड फ्रूट्स के छिलके, उससे मैं बायो एंजाइम बनाती हूँ। सो बायो एंजाइम बेसिकली एक क्लेंजर होता है, जो जिससे कि इन जो फ्रूट्स के पील्स होते हैं उनको फर्मेंट करके गुड़ के साथ होता है, गुड़ पानी और छिलका। सो आपका जो पैसा लगेगा सिर्फ वो गुड़ लगेगा, और कितना लगेगा, अगर 1 लीटर अगर आपका पानी हो तो उसमें आपको सिर्फ 100 ग्राम ही गुड़ लगेगा, और उसमें 300 ग्राम आपके
पील्स लगेंगे, तो इसके इसको जब बनाते हैं प्लास्टिक के कंटेनर में लग बनाते हैं, कांच में नहीं बनाते क्योंकि इसमें गैस बनता है, कांच में बनाएंगे तो कांच टूट सकता है, मेटल के कोई बर्तन में नहीं बनाएंगे क्योंकि ये एक एसिड होता है, लाइट हल्का एसिड होता है और मेटल के साथ रिएक्ट कर सकता है। तो सबसे बेस्ट है कि जो भी आपका लेफ्ट ओवर्स ओल्ड रीयूजेबल प्लास्टिक के बॉटल्स है उनको यूज कीजिए। उसका इसका जो यूज है बायो एंजाइम मल्टीपर्पज है, आपके सर्फेस क्लीनर, आपके बर्तन को, आपके पर्सनल ग्रूमिंग, हम शैम्पू भी बनाते हैं उसके लिए, एंटी बैक्टीरियल है, एंटी फंगल है, आपके ड्रेन्स ब्लॉक हो जाते हैं उसको भी उसके लिए भी आता है, पेस्ट कंट्रोल, इसके आप काफी सारे वीडियोस आपको मिल जाएंगे और आप किस डिफरेंट टाइप्स के आप बायो एंजाइम बना सकते हैं। सबसे पॉपुलर ये नींबू के छिलके के बनते हैं, मगर मैं सारे चीजों के बनाती हूँ, मैं इवन लहसुन और मिर्ची और नींबू और उसको नीम के साथ बनाती हूँ और वो बहुत अच्छा होता है पौधों में जब कीड़े लग जाते हैं उनके लिए। शुरुआत में कोविड से पहले मैं रीथा और बायो एंजाइम से अपने वॉशिंग मशीन में कपड़े धोती थी, क्योंकि कोविड आने के बाद उसको बंद करना पड़ा क्योंकि सोप बाय कंपल्शन हमें यूज करना पड़ा क्योंकि हम हॉस्पिटल में रहते हैं, अभी भी कोविड के केसेस आ रहे हैं, आ तो रहे हैं, एक को दो करके अभी भी आ रहे हैं। तो इसका तरीका क्या है, इसका बेसिकली एक मैंने जैसे बोला रेशियो है 10:3:1 है, मगर अगर आपके पास वेइंग मशीन है आपको वेइंग मशीन करना पड़ेगा, मगर मैं वेइंग मशीन नहीं करती हूँ, मैं एक फॉर्मूला यूज करती हूँ जिसे कहते हैं 60-70-80 फॉर 90 डेज। तो 60-70-80 फॉर 90 डेज क्या होता है, तो आप कोई भी प्लास्टिक का बर्तन ले लीजिए, मैं जब शुरू किया था मैंने वो छोटे वाले बॉटल्स में शुरू किए थे मगर उसमें बहुत गैस होता है, तो ये वाले बर्तन मुझे ज्यादा, बड़े वाले मुंह वाले बर्तन ज्यादा ठीक लगते हैं, मगर कैप टाइट होना चाहिए, ऊपर का स्पेस आप थोड़ा सा रखिए, आप जो नीचे वाला स्पेस है ये वाला स्पेस है इसको 10 हिस्से में बांट दीजिए, जैसे मैंने स्केल लगाया 10 हिस्से में, और इसमें मैंने सिर्फ 6-7-8 दैट मीन्स 10 के 60-70-80 इन तीनों को मार्क कर लेती हूँ। पहला वाला 60 है पानी के लिए, फिर पानी उठेगा जब हम गुड़ डालेंगे, उसके बाद पानी और उठेगा जब हम छिलके डालेंगे। तो ये सिंपल सा मेथड है, आप बर्तन को लीजिए, ऊपर थोड़ा स्पेस रख दीजिए, 10 उसको मार्क कर लीजिए, 6-7-8 को आपको चाहिए, पानी भरिए जब तक वो 6 तक ना आ जाए, उसके बाद उसमें गुड़ डालते रहिए जब तक कि वो पानी उठ के 7 पे ना आ जाए और 70 पे ना आ जाए, ये हमारा 10:1 रेशियो हो गया है। उसके बाद आप जो भी आपके छिलके हैं, फ्रूट्स के छिलके जो भी है, अगर नींबू के करने सिर्फ नींबू के ही कीजिए, जो भी आपको करना है आप कीजिए, उसको आप डालते रहिए जब तक कि वो पानी उठ के 8 में या 80 में ना आ जाए, तब आपका 10:1:3 10 है पानी, 1 है गुड़, 3 है आपके छिलके, जो भी आपके है उसको है। उसके बाद क्या करना है, ये 90 डेज का आता है, 90 डेज को फिर से मैं दो भाग में डिवाइड कर लेती हूँ। पहला जो फर्स्ट मंथ है 30 डेज, रोज आपको वो ढक्कन खोलना है, जो भी गैस बनता है उसको आपको निकालना है, आप देख सकते हैं जैसे गैस निकल रहा है यहाँ से, धीरे धीरे गैस निकलता है, बाय ट्रायल एंड एरर मुझे पता चला, जब मैं ऐसे छोटे पतले बॉटल्स में कर रही थी बहुत गैस बहुत टाइटली निकलता क्योंकि इसमें कोई लीकेज नहीं होता है, कभी कभी तो वो पूरा लिड ही निकल आ जाता है, तो मुझे थोड़ा अनकंफर्टेबल लगा, इसलिए मैं ये बड़े मुंह वाले प्लास्टिक बॉटल में करना शुरू किया, इसको मैंने छोड़ दिया, मगर ये मेरा पहले का वीडियो है, सबसे पहले का वीडियो इसलिए मैं दिखा रही हूँ। ये आपको फर्स्ट 30 डेज, पहला महीना रोज खोलना है, गैस रिलीज करना है, और इसके जो गैस निकलते हैं बहुत कम निकलते हैं, नॉन टॉक्सिक गैस है, कार्बन डाइऑक्साइड, कार्बन मोनोऑक्साइड एंड नाइट्रोजन ट्राइऑक्साइड, ये सब सारे गैसेस निकलते हैं, कोई हानिकारी नहीं है, थोड़ा सा निकलता है मगर निकलता है, इसको आपको एक महीने के लिए निकालना है। उसके बाद जो नेक्स्ट 60 डेज है, क्योंकि 90 डेज का प्रोग्राम है, आपको कभी कभी गैस को निकालना पड़ेगा, रोज निकालने की जरूरत नहीं, आप देखेंगे टाइम के साथ उसका गैस कम होते रह जाएगा। जब 90 डेज का आपको कैसे पता चलेगा कि खत्म हो गया, आप जब शुरू करेंगे आपकी जो ये ऊपर तैरते आपको नजर आएगा, 90 डेज के बाद वो गल के नीचे बैठ जाएगा,
और आपका जो बायो एंजाइम का कलर भी बहुत गोल्डन ब्राउन हो जाएगा, बहुत सुंदर हो जाएगा। फिर आप उसको डीकैंट करके उसको दूसरे बर्तन में डाल सकते हैं, और उसका जो नीचे का बेस है उसे आप कंपोस्ट भी कर सकते हैं। मगर मैं नहीं कंपोस्ट करती, पहले करती थी, अभी मैं करती हूँ क्या, थोड़ा सा और बायोजाइम और सबस्ट्रेट को लेके मिक्सी में ब्लेंड करके एक लिक्विड बना लेती हूँ, और उसी से मैं अपने बर्तन धोती हूँ और मैं स्टाइल्स धोती हूँ जो भी है, क्योंकि वो कंसंट्रेटेड है और उसमें एक स्क्रबर की तरह एक एक उसका वो होता है। सो आई यूज इट इन दैट वे, मुझे उसमें बहुत मजा आता है। और अगर आप जल्दी में है, 90 days, 3 महीना, कौन वेट करेगा, क्यों नहीं इसको जल्दी कर सकते? हाँ, देयर इज अ ट्रिक है, आप कर सकते हैं, मगर मैं नहीं करती हूँ, मैंने एक दो बार किया है, इसमें कोई फर्क नहीं होता है, मगर थोड़ा सा गैस ज्यादा निकलता है। तो ये आपके ऊपर डिपेंड करता है, आपको थोड़ा सा चुटकी भर उसको आपको डालना पड़ेगा ये ड्राई ईस्ट। 10 मिनट के बाद ये बंद हो जाएगा, जब ये बंद हो जाएगा आप फिर से ज्वाइन कर सकते हैं उसी लिंक से, क्योंकि ये बंद हो जाएगा 10 मिनट के बाद, सो यू कैन ज्वाइन इन, हूएवर इज हियर आप सब ज्वाइन कर सकते हैं। तो ये आप एक ऑप्शनल है, करना चाहते हैं कर सकते हैं, दैट इज टोटली अप। खुशबू ऐसा जो दीवाना बना दे, अब बताइए शाहरुख खान को कौन सी खुशबू आ रही है? लक्स, लक्स की खुशबू आ रही है। नीचे देखिए क्या है, सोचिए, आपके घर में भी ये पिंक वाला डब्बा है कि नहीं, राइट? ग्रीन होगा, ब्राउन होगा, जो भी होगा, मगर है, कितना सिखाती है, देखो, दो दिन आप इस डब्बे को मत फेंकिए, मत इसका कचरा रहने दीजिए, इसमें 2 दिन रहने दीजिए, आपको भी वही खुशबू आएगी जो शाहरुख खान को आ रहा है, आएगी कि नहीं? है ना, क्यों क्यों? अगर आप देखिए तो आप बाहर देखिए, अपनी खिड़की बाहर देखिए, वहां पत्ते झड़ते हैं, वहां सड़ते भी हैं, वह कीड़े मकोड़े भी गिरते हैं, मरते हैं, सड़ते हैं, मगर कभी वास नहीं आती है, क्योंकि जब वो हवा में सड़ता है तो वो एरोबिकली और हवा के साथ सड़ता है, तो उसमें कोई वास नहीं आता है। मगर जब बंद डब्बे में कोई भी कचरा सड़ता है तो वो एनारोबिक बिना ऑक्सीजन का सड़ता है, तभी वास आता है। इसलिए जब हम लैंडफिल तो बाहर है, वो क्यों सड़ता है? क्योंकि जो भी खाना हम उसमें डालते हैं उसके ऊपर प्लास्टिक चढ़ जाता है, उसके ऊपर कांच चढ़ जाता है, मेटल चढ़ जाता है, वो बीच में दब जाता है, इसीलिए उधर भी बास आता है। तो मैं लास्ट चीज करती हूँ वो है कंपोस्टिंग। और मेरे घर में जैसे मैंने कहा, कोई भी गीला कचरा मैं वैनिश कर देती हूँ, कभी भी मैंने फेंका नहीं है फॉर सो मेनी इयर्स। तो इसमें क्या करती हूँ, जो भी मेरा बिन है मैं इसको वरांडे में रखती हूँ, अंदर मेरा कुछ नहीं, अंदर मैं एक प्लेट में जो भी रहे उसमें कलेक्ट करती हूँ, और उसमें होल्स बना देती हूँ नीचे, साइड में, ऊपर, सब जगह, जिससे कि एयर फ्लो करे। अगर आपके पास वरांडा है, छोटा जगह, आप वो कर सकते हैं। अगर आपके पास बड़ी जगह है, आप ब्रिक से भी बना सकते हैं, आप जाली वाला भी बना सकते हैं, आप क्रेट वाला भी बना सकते हैं, और जैसे गांव में होता है ना वो गड्ढा खोद के वैसे भी बना सकते हैं। अगर आप इको ब्रिक बना रहे हैं तो इको ब्रिक का भी वॉल बना के आप कंपोस्ट बेड बना सकते हैं, आप कुछ भी बना सकते हैं। याद रखिए उसमें हवा जानी चाहिए, दैट इज ऑल। जो भी आपका कंटेनर है उसमें हवा जानी चाहिए। 3 चीज करना है, जो भी आपका कंटेनर है, अंदर है, बाहर है, जहां पर भी, उसमें हवा, एयर जानी चाहिए, उसमें ड्रेनेज होनी चाहिए। तो अगर मैं डब्बे में कर रही हूं तो मैं नीचे उसमें सूखे पत्ते कुछ डाल देती हूँ, या नारियल का छोबड़ा कुछ भी डाल देती हूँ, जो भी आपका साइज है उसके 1/5 को मैं भर देती हूँ। उससे उसमें जो भी पानी, अगर जो जो गलता है उसमें पानी निकलता है, वो नीचे से निकल जाना चाहिए, मगर जो सड़ रहा है वो होल्स को बंद नहीं करना चाहिए, इसलिए ये फाइबर डालते हैं। और 3rd thing हमें करना चाहिए जब कंपोस्टिंग में, ऊपर से थोड़ा सा खाद। अगर मैंने जब शुरू किया था, मेरे पास खाद नहीं था, मैंने तो ऐसे मिट्टी से ही शुरू किए थे, गमले की मिट्टी से शुरू किए थे, क्योंकि माइक्रोब सारे मिट्टी में होते हैं, खाद में थोड़ा ज्यादा होगा, इसमें थोड़ा कम होगा, प्रोसेस दोनों ही सेम है, थोड़ा जल्दी होगा, थोड़ा देर होगा, नो प्रॉब्लम। उसके बाद आप इसमें, इसी डब्बे में आपका डेली जो किचन का वेस्ट है उसको डालते रहिए, छोटा छोटा काट के उसको डालते, अंडे के छिलके बोलिए, या चाय की पत्तियां बोलिए, जो भी डालिए डालिए, मगर उसके अंदर कोई भी प्लास्टिक नहीं होना चाहिए, या थर्माकोल, या इसके दवाई जो है वो डाल सकते हैं, मगर दवाई के पत्ते नहीं डालने हैं। कोई भी नॉन बायोडिग्रेडेबल नहीं डालना चाहिए, क्योंकि वो वही काम करेगा जो लैंडफिल में करता है, उसको ढक देगा और हवा नहीं जाएगी। तो इसको आप बार बार थोड़ा सा चर्न कर सकते हैं, या मैं तो ऐसे छोटे छोटे काट के मैं इसको डाल ही देती हूँ, मैं कुछ नहीं करती हूँ, मेरे सारे कंपोस्ट
मगर जो आपका किचन का वेस्ट है उसमें नाइट्रोजन ज्यादा होता है, तो उसको थोड़ा बैलेंस चाहिए कार्बन के साथ। तो इसलिए आप जब थोड़ा सा किचन का वेस्ट डालेंगे उसके साथ, अगर एक एक हाथ भर के आपने किचन का वेस्ट डाला तो उसके साथ एक हाथ भर के आप सूखे पत्ते भी डाल सकते हैं, क्योंकि सूखे पत्ते में कार्बन थोड़ा कम होता है, बराबर का होता है, जो हमें चाहिए 30:1 का जो कार्बन एंड वन चाहिए वो सूखे पत्ते कर देते हैं। जब एक मुठ एक हाथ भर के आप किचन का वेस्ट और एक हाथ भर के आप सूखे पत्ते, मतलब अगर आप पेपर डाल रहे हैं, न्यूज़पेपर डाल रहे हैं, उसको छोटा छोटा काट के दीजिए, और उसके साथ आपका एक हाथ अगर न्यूज़पेपर वेस्ट है उसके साथ आपको दो हाथ चाहिए किचन का वेस्ट। और अगर आप सॉटस डालें जो कि भूरा होता है लकड़ी का, तब आपको तीन हाथ भर के किचन का वेस्ट डालना है, उसी में आप एक हाथ भर सकते हैं। इसके प्रोपोर्शन होते हैं, क्योंकि आप देख सकते हैं नीचे रखा है मैंने कि कार्बन पत्तों में 60 है, न्यूज़पेपर में 100 है, और ये जो भूसा होता है, जो कैन आई गेटिंग, ये वुडन जो भूसा होता है वो 300 है, इसमें ज्यादा कार्बन होता है, इसलिए इसको कम डालना, वही प्रोपोर्शन जिससे कि 30:1 बनाने के लिए। उसके बाद क्या करेंगे, जब आपका ड्रम भर जाता है, सबसे पहले आप थोड़ा मिट्टी डालिए, उसके बाद थोड़े सूखे पत्ते डालिए, मिट्टी करेगा वो माइक्रोब्स देगा और भी उसको जल्दी से खाएगा, पत्ते जो आएगा उसको सूखने से बंद करेगा क्योंकि उसके आपने मल्चिंग कर दिया है, और ढक के रख दीजिए। जैसे आपने एक बिन को बंद किया दूसरा बिन शुरू कर दीजिए, कभी वेट मत कीजिएगा। सो दो बिन से हमेशा शुरू कीजिएगा, एक भरा दूसरा स्टार्ट किया, जैसे आपका दूसरा वाला भर जाएगा, टेक इट फ्रॉम मी, आपका फर्स्ट वाले का कंपोस्ट रेडी हो जाएगा। जितना टाइम वो सेकंड वाला बिन लगेगा भरने में, आपका उतना टाइम लगेगा इसको कंपोस्ट बनने के लिए। तो फिर आप उसको कंपोस्ट निकाल लीजिए, और जो कंपोस्ट होता है, क्योंकि उसमें थोड़ा छेद है नीचे से, एक लिक्विड निकलता है जिसे कंपोस्टी या लीचेट कहते हैं, तो अगर मिट्टी में है तो वो मिट्टी को ज्यादा उपजाऊ, इसे कहते हैं ना कंसंट्रेटेड मेन्योर है ये, वो उसी मिट्टी को उपजाऊ कर देगा। अगर आपने बैल्कनी में किया है तो आप उसे एक कंटेनर में नीचे रख दे, ईंट डाल के रख दीजिए, उसमें वो कलेक्ट कर दीजिएगा, और थोड़ा सा उसको डाइल्यूट करके थोड़ा रख के फिर आप अपने गमलों में डाल सकते हैं। कभी अगर आपका कंपोस्ट बिन कभी भी अगर बास आए, तो इसका रीजन सिर्फ एक ही है कि आपने उसमें या कुक्ड फूड डाला है, या नॉन वेज डाल दिया, या मीठा डाल दिया, तेल डाल दिया, या आपने प्लास्टिक वास्टिक डाल दिया है। तो इसका उपाय वेरी सिंपल है, एक मुट्ठी सूखी मिट्टी लीजिए और उसमें छोड़ दीजिए, वो उसका जो भी अगर स्मेल अगर हो तो वो चला जाएगा। मेरा कभी ऐसा नहीं हुआ, क्योंकि आई वॉज वेरी केयरफुल। ये मेरा फर्स्ट बिन है जो 2004 में मैंने स्टार्ट किया था, और हम लोग आर्मी में थे, ये इसके पिक्चर्स हैं, मेरे फर्स्ट पिक्चर्स हैं, आप देख सकते हैं, 1 day 1 week 1 month में आपको मिट्टी दिख रहा है, 1 month में। मेरे भैया जो होते हैं, हम लोग जब पोस्टिंग जाते थे, वो लोग पैकिंग करते थे, तो मुझे बोलते थे कि मैडम ये आप कचरे का डब्बा लेके क्यों घूमते रहते हो, ये तो कचरे का डब्बा, इसको क्यों पैक करवा रहे हो। तो मैं कहती थी ये मेरा कचरे का डब्बा नहीं है, ये मेरा सोना बनाने का डब्बा है, मेरी देश की धरती सोना उगले हीरे में। यही चीज आप अपने किच गार्डन वेस्ट में भी कर सकते हैं, सेम थिंग, ऐसे जाली वाले लगा लीजिए, उसमें आपका ब्लैक बोल नीचे से बनता रहेगा, जो पत्ते उनके ढेर कर लीजिए, थोड़ा सा मिट्टी डाल दीजिए, टाइम टू टाइम थोड़ा पानी डाल दीजिए, और नीचे से आपका ब्लैक बोल होता है। कोई भी चीज आपको फेंकने की जरूरत नहीं है, आपको कोई खाद खरीदने की जरूरत नहीं है, हमने नेचर से इतना लिया है, हमें नेचर को वापस करना है, एंड दैट इज द ओनली वे। एंड आई एम टेलिंग यू, अगर आप इसको फॉलो करें ये 5 methods, सो आपके विदाउट एनी प्रॉब्लम योर वेट वेस्ट विल वैनिश, आप इसका भरपूर आप इसको यूज कर सकते हैं। और जब आप अपने लिए शुरू करते हैं, तो वेरी बहुत जरूरी है कि आप कम्युनिटी के लिए भी करें। वैशाली ने इसलिए मुझे कनेक्ट किया था क्योंकि वो अपने कम्युनिटी के लिए करना चाहती है, और इस कम्युनिटी को करने के लिए यही मेथड आप कम्युनिटी में भी यूज कर सकते हैं। मैं जिस स्कूल में पढ़ाती थी दिल्ली में, संस्कृति स्कूल में, वहां पर जीरो वेस्ट टारगेट मैंने करवाया था, इन तीनों को लेकर मेरे स्कूल का जो पेपर था रवि, उसको हम लोग चार्ट पेपर बनाते थे उसे यूनिवैट मशीन में, कप्तान साहब यहाँ पर पूरे जो बायोडिग्रेडेबल वेस्ट है, किचन वेस्ट है, उनका कंपोस्टिंग करते थे, और अब्दुल यहाँ पर है, ये एक रैक पिकर लड़का था,
और ये इसकी स्टोरी मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगी। अगर वो कट जाए, अगर ये स्टॉप हो जाए, तो आप रीज्वाइन कीजिए और इस वीडियो को देखिए। ये 6 मिनट का वीडियो शायद कट जाएगा। तो आई लिसन टू द वीडियो, अगर नहीं सुनाई दे रहा है नीता जी विल रीज्वाइन एंड देन यू स्टार्ट द वीडियो। हां, लेट्स डू दैट, लेट्स रीज्वाइन, लेट्स लेट्स यस लेट्स स्टॉप ये वीडियो की बात खत्म। So let's rejoin and it's a beautiful 6 minutes का वीडियो है। Okay, okay नीता जी। So I'll stop. Arriving today, our delivery agent will bring your order one red tape casual shoes. Okay, thank you. So let's end it and we will rejoin. आप सब rejoin करना चाहते हैं? वही link से rejoin कीजिए। We'll wait for.